हेलो। सर ये मेरे लैपटॉप में ना स्क्रीन चली गई, क्या हुआ पता नहीं, ब्लैंक हो गया है। तो आपने इसमें बटन वगैरह प्रेस करके चेक किया जी कीबोर्ड पे? जी फिर भी नहीं आ रहा है? ट्राई करा था बट पता नहीं हो नहीं रहा मुझसे। ओके, इसमें सबसे पहले आपको लैपटॉप को पावर ऑन करना है। अगर पावर ऑन करने के बाद में अगर कीबोर्ड पे कोई लाइट नहीं आ रही है, लाइक कैप्स लॉक की हो सकती है, नम लॉक की हो सकती है, तो इसका मतलब है लैपटॉप के रैम में इशू है। तो इस केस में सबसे पहले आपको ट्रबल शूट करना है, रैम को मेमोरी टेस्ट करनी है। अगर वहाँ पे फेल हो रहा है तो फिर रैम रिप्लेस कर देनी है और आपका लैपटॉप चल जाएगा। ऐसे ही अगर आपके लैपटॉप में किसी भी डिस्प्ले से रिलेटेड इश्यूज़ आ रहे हैं तो आप हमारे यहाँ विज़िट कर सकते हैं CNC पे।